एक छोटे से गांव में एक कुत्ता रहता था। वह बहुत भूखा था और खाने की तलाश में इधर-उधर घूम रहा था। लंबे समय तक खोजने के बाद उसे एक बड़ी हड्डी मिल गई। वह बहुत खुश हुआ और हड्डी को मुंह में दबाकर अपने घर की ओर चल पड़ा। घर जाते समय उसे एक नदी का पुल पार करना था। जब वह पुल पर पहुंचा और नीचे पानी में झांका तो उसने देखा कि पानी में एक और कुत्ता खड़ा है जिसके मुंह में भी एक हड्डी है। असल में वह उसकी अपनी परछाई थी, लेकिन कुत्ते को यह समझ नहीं आया। उसने सोचा, अगर मैं इस कुत्ते की हड्डी छीन लूं तो मेरे पास 2 हड्डियां हो जाएंगी। लालच में आकर उसने भौंकने के लिए मुंह खोला। जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी हड्डी नदी में गिर गई और तेज बहाव में बह गई। अब उसके पास न अपनी हड्डी रही और न ही कोई दूसरी। कुत्ता उदास होकर वहीं बैठ गया। उसे बहुत पछतावा हुआ कि उसके लालच के कारण उसने अपनी हड्डी को भी खो दिया। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि लालच हमेशा बुरा होता है। संतोष ही सच्ची खुशी देता है। लालच के चक्कर में अक्सर हम अपना भी नुकसान कर बैठते हैं। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें। कमेंट करके हमें बताएं कि अगली बार कौन सी कहानी सुनना चाहेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको हर नई कहानी सबसे पहले मिले। धन्यवाद।